Hello everyone, welcome back to my channel English with Shivaya Classes आज हम पढ़ेंगे पैबलो नेरुडा की जो पोईम है If You Forget Me, उसको चलिए, स्टार्ट करते हैं ये आपके बीए के 6th semester की 6th unit है चलिए, स्टार्ट करते हैं In this poem, ये जो पोईम है ये 6th stanza की पोईम है इसको लिखा गया है free verse में If You Forget Me, वज पब्लिष्ट इन अब बुक एक बुक में पब्लिष्ट भी थी जिसका नाम है Captain's Poetry पैबलो नेरुडा रोट इस पोईम उन्होंने इसको लिखा था अपनी वाइफ के लिए जिसका नाम था मैटलीड इरोटिया उन्होंने उनको डेडिकेट किया था वटड़च पैबलो नेरुडा प्रेजेंट इन आल 6 stanza उन्होंने अपने जो 6 stanza की जो पोईम लिखी है इसमें उन्होंने सिर्फ एक ही मैसिज दिया है Message of Passionate Love Passionate Love का मैसिज उन्होंने इस पोईम में दिया है ये पबलिश हुई थी 1950 में If You Forget Me वाज रिटिन दूरिंग दा एकजाइल आफ चिली जब इनको चिली से निकाल दिया गया था जब इन्होंने इस पोईम को लिखा था इसका ओर्जिनल टाइटल है See To Me Olivi Das ये इसका ओर्जिनल टाइटल है If You Forget Me वाज ट्रांसलेटेड इन्टू इंटू इंग्लिश फ्रॉम इसको इंग्लिश इसको इस्पैनिस से इंग्लिश में ट्रांसलेट किया गया था Metaphor figure of speech is used in this poem If You Forget Me The figure of speech is used metaphor If You Forget Me is dedicated ये जो इन्होंने अपनी बीवी को dedicate किया था ये इनकी तीसरी बीवी थी जिन्होंने इसको इस poem को dedicate किया था अब इस poem को जानने से पहले हम इसके जो poet हैं उनसे related कुछ key facts देख लेते हैं जैसे इनका bond कभ हुआ July 11, 1904 पैरल चली में इनका bond हुआ था और उनकी death हुई थी 23 September 1973 इनका original नाम था Naftali Richardo Naftali Richardo Rias Bosalto इनका original नाम था Pamula Neiroda को award की और जो Nobel Prize Literature के रिए award मिला था 1971 में इनकी nationality थी Chilean इनने और भी award मिले थे जैसे Lenin Peace Prize ये मिला था इनने 1953 में International Peace Prize 1950 में और इनके famous वर्क थे Extra, Veginaria, Memoirs, Still Another Day ये इनके famous वर्क थे चलिए इनकी जो poem है If You Forget Me उसको start करती है इस poem में वो एक चीज है जिसको मतलब एक तरीके से वो अपनी जो wife है उसको warning दे रहे हैं कि जो love होता है वो one side नहीं होता अगर तुम भी मुझसे प्यार करोगी तो मैं भी तुमसे प्यार करूँगा इस तरीके से इसमें वो अपनी बीबी को warning दे रहे हैं चलिए start करते हैं I want you know one thing कि मैं तुम्हें ये बताना चाहता हूँ एक चीज बताना चाहता हूँ You know how this is तुम्हें पता है ये कैसा है If I look at the crystal moon at the red branches of the slow autumn of my window यदि मैं crystal moon को देखता हूँ या मैं खिडकी से autumn के season में उस branch को देखता हूँ जो red हो चुकी है If I touch If I touch near the fire The intolerable ash और मैं आग के पास जो बिखरी हुई राक को चूबता हूँ और the wrinkled body of the log या मैं उस सूखी लखडी को चूटा हूँ जिसमें wrinkled पढ़ चुके हैं Everything carries to me ये सारी चीज़ें ये जितनी भी सारी चीज़ें हैं मुझे तुमारी याद दिलाती है As if everything that exist Aromas, light, metal were little metals were little boards और जितनी भी चीज़ें जो exist रखती हैं चाहें वो aromas यानि खुश्बू हो light हो metal की चीज़ें हो जो भी चीज़ें were little boards वो छोटी छोटी नाव की तरह हैं That to sail towards those I slas of your that wait for me वो छोटी छोटी नाव बहते हुए तुम्हारी उड़ जाती है towards those I slas of your wait for me जैसे तुम एक I slas जैसे तुम एक I slas की तरह हो और किनारा हो और यह सब मुझे तुम्हारी ओर ले जाती है मतलब तुम्हें इतना प्यार करता है कि उसके कुछ भी देखता है वह सब तुम्हारी याद दिलाती है मतलब जो poet है वह अपनी wife से इतना प्यार करता है कि वह जो कुछ भी देखता है चाहें aromas हो light हो metal हो और वह छोटी छोटी knob वह बहते हुए उसे ऐसे ले जाती है जैसे वह जो उसकी beloved है वह एक IRLAND हो और वह उसके पास वह एक IRLAND का किनारा हो और वह नाव पहती हुई उसके पास जा रही हो और उसकी याद वह उसके पास पहुशना है और ये सारी की सारे चीज़ें उसे उसकी याद दिलाती है अब यहां आगे वाले stanza से जो poet है अपनी बातों को बदल रहा है well now if little by little you stop loving me I shall stop loving you little by little अब यहां poet कह रहा है कि धीरे धीरे करकर तुम मुझसे प्यार करना बंद कर दोगी यदि तुम मुझसे धीरे धीरे करकर प्यार करना बंद कर दोगी यानि कि जो प्यार है वो one side नहीं होता मतलब एक तरफा नहीं चलेगा अगर तुमने भी प्यार करना बंद कर दिया तो मेरा भी मेरा भी कम हो जाएगा if suddenly you forget me यदि अचानक तुम मुझे भूल गई do not look for me मेरी तरफ नहीं देखा मेरी तरफ मत नहीं देखा do not look for me for I sell already you forgotten me तो मैं भी तुम्हें already भूल चुका होँगा यदि तुम मुझे भूल गई और तुमने मेरी तरफ नहीं देखा तो मैं भी तुम्हें भूल चुका होँगा मतलब उनका कहना यह है कि तुम यह मत सोचना कि मैं तुम्हारे लिए इंतजार करूँगा अगर तुम भी मुझे भूल गई तो मैं भी तुम्हें उससे पहले ही भूल जाऊँगा नेक्स्ट है यदि तुम यह सोचती हो कि यह लॉंग यानि लंबी हवाएं जो बहुत जोरों से चल रही है मेरी बोट को आगे तक ले जाएंगी and you decide और तुम यह decide करती हो to leave me at the throats कि तुम मुझे किनारे पर छोड़ दोगी of hurts where I have roots और मुझे यह कि जो मेरी नाब बहते हुए तुमारी तरफ जा रही है और तुम मुझे किनारे पर छोड़ दोगी leave me at the shorts किनारे पर छोड़ दोगी of the hurt where I have roots मुझे खुद तक आने नहीं दोगी उस दिल के जहां मैंने roots लगाई है remember याद रखना on that day याद रखना उसी दिन से at that hour उसी घंटे से I shall lift my arms याद रखना मैं अपनी I shall lift my arms and my roots will shut off to seek another land याद रखना मैं अपनी बाहों को my arms और मेरे roots को लेकर वहां से चला जाऊंगा और दूसरी land की दरफ चला जाऊंगा याद रखना कि तुमने अगर मुझे किनारे पर छोड़ा तो तुम ये मस्तोशना वो उसी time उसको छोड़ कर किसी दूसरे के पास चला जाएगा another land मतलब किसी दूसरे के पास चला जाएगा यहां तो फिर वापस से पोईट जो है वो अपने प्यार पर आ जाता है और आगे के स्टेंजास में बोलता है but if each day each hour लेकिन उसी दिन उसी घंटे you feel that you are destined for me तुम बिलकुल मतलब मेरे लिए बनी हो with impeccable sweetness और तुम्हारे प्यार में कि तुम हमेशा मेरे पास मतलब मेरे लिए बनी हो और इतनी ज़्यादा मिठास होगी मेरे प्यार में कि तुम्हारे कि तुम्हें लगेगा कि तुम मेरे पास ही रहना चाहोगी लेकिन but if each day लेकिन हर दिन हर घंटे तुम्हें ऐसा लगेगा you are destined for me तुम मेरे लिए ही बनी हो with impeccable sweetness मेरे प्यार की मिठास इतनी होगी कि तुम्हें ऐसा लगेगा कि तुम मेरे लिए ही बनी हो if each day a flower glimpse up to your lips to seek me और हर दिन अगर कोई if each day हर दिन अगर कोई fool अगर कोई fool तुम्हारे होटों में रहेगा और मुझे ढूड रहा होगा मतलब होटों में fool दबाए वो सिर्फ मुझे ही ढूड रहा होगा oh my love am I on in me all that fire is repeated oh मेरे प्यार ऐसी fire सब तुम्हें मुझें ही repeated दिखाई देगी in me nothing is extant or forgotten मेरी तरफ से प्यार कभी भी खत्म नहीं होगा और कभी भी भूला नहीं जाएगा my love feeds on your love beloved मेरा जो प्यार है तुम्हारे लिए जिन्दा रहेगा and as long as live and it will be your arms without leaving mind और मेरा जो प्यार है तुम्हारी बाहों में रहेगा और जब तक तुम जिन्दा हो रहोगी और तब तक तुम मुझे प्यार करती ही रहोगी इसमें एक तरीके से जो point है वो अपनी beloved को ये warning भी दे रहा है कि मेरे जैसा प्यार करने वाला तुम्हें कहीं नहीं मिलेगा अगर तुम मेरे साथ cheating करोगी तो वो भी ये नहीं है कि वो तुम्हें one side lovey करता रहेगा वो भी तुम्हें भूल जाएगा इसलिए इसका title भी रखा गया है if you forget me यदि तुम मुझे भूल गई तो ये उन्होंने अपनी उनकी जो wife थी उनकी third wife थी उनको ये उन्होंने poem dedicate की है I hope आपको इसकी explanation अच्छी लगी हो अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो like कीजिए, share कीजिए and subscribe कीजिए thanks for watching